भाई कल किसी ने बोला तू असली मकाक नहीं है, तो भाई देख ले, असली जंगल, असली मैं और असली ठंड। फेक कहां से लगता हूँ। गाइस जंगल में फैशन का लेवल भी हाई है। आज एक लंगूर ने गुच्ची का पत्ता पहना हुआ था, मुझे लगा टेक्नो का टाइम गया। तो दोस्तों जंगल के नए ट्रेंड के बारे में बताऊं। अब सब बंदारों ने ट्रिपॉड ले लिया है। भाई कंपटीशन फुल ऑन हो गया है। जब से वायरल हुआ हूं, जंगल के सब जानवर एटीट्यूड में आ गए हैं। कल एक हिरान ने मुझे भाई सेल्फी नहीं मिलेगी बोल दिया। एंडिंग में बस इतना बोलूंगा, अगर जंगल में नेटवर्क आता तो कमेंट सेक्शन यहीं खोल देता। पर चलो तुम लोग वहां बता दो नेक्स्ट व्लॉग किस टॉपिक पे हो।